आज इन गाड़ियों में चोरी कमल जा रहा है, देखते हैं आखिर कौन सी गाड़ी चोरी की है। अब मुझे तो इस गाड़ी पर शक हो रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले सेलिब्रिटी के लिए तो सब लाइक करते हैं। लेकिन चलो, जो लोग आज लाइक और सब्सक्राइब करेंगे वो अपने एग्जाम में अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। और यह देखो, आखिर में चोर की कार पकड़ी गई और इसे हमने पीट पीट कर इसका पापड़ बना दिया।